सो ऑल राइट फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि सभी लोग बढ़िया होंगे। नहीं। तो भाई ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्प कर सकता है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो से पहले एक और वीडियो बनाई थी साउंड इफेक्ट पर, जिसे आपने अभी तक नहीं देखा है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसे जाकर देखिए। सो इस वीडियो में मैंने 50+ साउंड इफेक्ट ये हैं जिसे आप अपने वीडियोस में ट्रिम करके यूज कर सकते हो। मैंने हर एक साउंड इफेक्ट के बीच में 1-2 सेकंड का गैप दे रखा है, जिससे आपको ट्रिम करने में आसानी होगी। जो भी मैंने ये साउंड इफेक्ट ये हैं, ये मोस्टली क्रिएटर यूज करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। Denied. Run. Bruh. I believe I can fly.
from the yard.